हे गाइस, तो अभी आप सभी ने देखी एक एस्थेटिक सी अनबॉक्सिंग इस नाचीज़ की। इस नाचीज़ को कहते हैं कैसियो A2088। तो ये है कैसियो की एक एनालॉग वॉच जो कि आती है रेक्टेंगुलर शेप डायल के साथ। इसमें आपको डिजिटल और एनालॉग डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और इसके अंदर आप ड्यूल टाइम का लुत्फ़ भी उठा सकते हो। बाकी अगर हम बात करें, इसके अंदर आप अलार्म सेट कर सकते हो, स्टॉप वॉच यूज़ कर सकते हो और इसमें आप ड्यूल टाइम ज़ोन को भी सेट कर सकते हो। तो इसमें भी आपको कैसियो की वेबसाइट में काफ़ी सारे डायल ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, पर मुझे पसंद आया ये ऑरेंज रंग का डायल जो देखने में काफ़ी अच्छा है। और इस वॉच की खासियत ये है कि ये पूरे की पूरी वॉच स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है। इसका एक छोटा भाई भी आता है जिसमें आपको डायल जो है ब्रास का देखने को मिलेगा, पर ये जो वॉच है इसमें आपको डायल भी स्टेनलेस स्टील का देखने को मिलेगा और जो इसका ये मैश ब्रेसलेट है वो भी आपको स्टेनलेस स्टील का देखने को मिलेगा। मैं इस वॉच को काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और ये वॉच मुझे काफ़ी पसंद है। इसको मैं किसी भी तरह के कपड़े के साथ पहन लेता हूँ, चाहे मैंने शर्ट पहनी हो, चाहे मैंने टी शर्ट पहनी हो। ये वॉच देखने में इतनी बढ़िया है। तो अगर आप भी एक टैंक वॉच ढूंढ रहे हो, एक टैंक वॉच अपने कलेक्शन में ऐड करना चाहते हो, तो इस वॉच को कंसीडर कर सकते हो। और ये वॉच अभी डिस्काउंट में है। इस वॉच का प्राइस जो है वो है 4000, तो आप इसको ज़रूर कंसीडर कर सकते हो अगर आप चाहते हो एक सॉलिड बिल्ड वॉच जो कि पूरे की पूरी स्टेनलेस स्टील की बनी हो। तो इस वॉच को आप ज़रूर कंसीडर कर सकते हो। तो बस यही था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करना, शेयर करना, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो प्लीज़।